हेलो फ्रेंड, मैं आसिफ पठान, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। तो आज के वीडियो में अनबॉक्सिंग करूंगा Vivo Z1 Pro की। तो मेरे वीडियो को एंड तक देखें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। चलो वीडियो शुरू करते हैं, लेट्स स्टार्ट नाउ। तो अनबॉक्सिंग करते हैं, स्टार्ट करें, लेट्स स्टार्ट। बॉक्स तो अच्छी तरह पैक हो गया है और इसकी बिल है, ये मेरे को पड़ा है 11,000 को, 10,990, मतलब राउंड फिगर 11,000 को पड़ा हुआ है फ्लिपकार्ट से। एक्चुअली इसका प्राइस है 13,000, लेकिन अभी फ्लिपकार्ट एक ऑफर काढ़ा हुआ है जो 26 जनवरी के लिए, बिग मिलियन डे, तो उसमें मैंने बाय किया हूँ, तो इस मेरे को 11K को पड़ चुका है। तो अब देखेंगे अंदर क्या है। कुछ वाओ, बढ़िया फोन है यार। पैकिंग तो बहुत ज़बरदस्त है। यार पैकिंग तो करनी चाहिए। प्रो भाई, आप इधर बैठ जाओ, फिर बॉस इधर आ जाए। तो नेक्स्ट स्टेप है, ओके, पहला हम माल को खाएंगे। ये है मोबाइल, वाह, रेड कलर भी ज़बरदस्त है, कलर की कॉम्बिनेशन में। आप देख सकते हैं बहुत सेक्सी फोन है, वाह, ग्रेट, ट्रिपल कैमरे के साथ और बहुत जबरदस्त फोन है वीवो का Z1 Pro। गुड चॉइस। ओके यार, ये बिल है, इसकी पिन है और फास्ट चार्जर विथ केबल, डेटा केबल, एयरफोन आ रहे, बड़ी बात है भाई। अभी MI ने एयरफोन देना बंद कर दिया है, ये इसमें एयरफोन आ रहे, बहुत बड़ी बात है। MI वाले ने तो हेडफोन देना बंद किया, खुद बाय करना पड़ता है। और फास्ट चार्जर भी है, गुड। नेक्स्ट और क्या है इसमें, वाओ, बहुत बढ़िया बात यार। बाहर मार्केट में अपने को बैक कवर देने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी बैक कवर दे दिया भाई ने, वाह, गुड, ज़बरदस्त, वाओ, गुड, बन जाना भाई, या गुड, ज़बरदस्त। तो इसकी स्पेसिफिकेशन है मोबाइल, तो इसमें प्रोडक्ट नेम तो मोबाइल है, Vivo Z1 Pro। फ्रंट कैमरा है 32 MP मेगापिक्सल और रियर कैमरा 3 कैमरा है, 16 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। और बैटरी ज़बरदस्त 5000 mAh बैटरी है और डेमिनेशन चार्ज ज़बरदस्त। स्क्रीन 16.59 सेंटीमीटर, मतलब फुल 16.59 सेंटीमीटर है, तो मतलब ऑलमोस्ट पड़ जाता है, कितना पड़ता है भाई, 6 इंच का पड़ जाता है, 6.5 इंच का पड़ जाता है ऑलमोस्ट। और क्या है भाई के अंदर, तो इतना ही दिया हुआ है, और आगे क्या है इसमें? अरे लोगों को समझ में आना चाहिए ना, क्या दिया यार तुम। कुछ नहीं, डब्बा। यस, फोन तो यार बहुत ज़बरदस्त सेक्सी लग रहा है यहाँ पे। और कैमरे की क्लैरिटी भी देख लेंगे अब कितना ज़बरदस्त है। 32 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा है, 16 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल, ये 3 कैमरे हैं। ये 16 वाला है, ये 8 मेगापिक्सल और ये 2 मेगापिक्सल। यार समझ में नहीं आता यार, सब मिला के एक ही दे दो ना यार, किसको चाहिए अलग अलग। ओके, माना तू है पेट, यस, ओके इंडिया, ओके, यस, एग्री, ओके, ज़बरदस्त फोन, yeah, agree. This is a camera but front
हैं, क्वालिटी भी ज़बरदस्त है। और मेन सबसे बढ़िया बात ये है कि इसमें आप पबजी खेल सकते हैं, बिना लैग के पबजी खेल सकते हैं, क्योंकि इसमें पबजी लैग नहीं होता है। इसलिए ये इम्पोर्टेंट है। इसकी अदर मोबाइल में पबजी लैग हो जाता है, 11,000 के मोबाइल में पबजी आसानी से लैग हो जाता है, क्योंकि पबजी बहुत बड़ी गेम हो चुकी है, एनी टाइम अपडेट आते रहता है। तो ये पबजी के लिए मैं मानता हूँ कि गेमिंग फ़ोन है, क्योंकि स्पेसिफिकेशन में पढ़ा हुआ था कि तो ये गेमिंग फ़ोन है, तो इसीलिए मैं बाय किया हूँ पबजी खेलने के लिए। नहीं, बहुत अच्छी यूज़ है, ट्रिपल कैमरा है, मोबाइल भी ज़बरदस्त है। तो कलर भी आप देख सकते हैं, माइंड ब्लोइंग गुड, कलर की भी बात कर सकते हैं तो ज़बरदस्त कैमरा है और कलर भी ज़बरदस्त है। तो आप देख सकते हैं, मस्त सेक्सी फ़ोन। फ्रंट कैमरा साले ने बहुत साइड में दिया है, ज़बरदस्त एक, और बाकी सब मिडल में देते हैं। तो ये ज़बरदस्त न्यू फीचर के साथ गुड फ़ोन। पबजी भी आराम से खेल सकते हैं, पबजी लाइक नहीं होता है, तो बिंदास आप बाय कर सकते हो फ़ोन। इससे ज़्यादा नहीं बताऊँगा, क्योंकि ये पेड वर्जन नहीं है, ये मैं खुद से रिव्यू कर रहा हूँ। अगर पेड वर्जन दिया तो ज़्यादा लाल करेंगे इसकी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए गुड बाय। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय।